क्या आपका हाँ? नाम नाम क्या आपका? प्रयास कुमार। गांव? गाँव सुधलाना। अच्छा, अब आप कान से ये करवा रहे हैं तो कोई दिक्कत तो नहीं आपको? ठीक है। हाँ, ये कोई दिक्कत नहीं। कोई परेशानी दिक्कत? कुछ नहीं किया। अच्छा, ये तकनीक है कान से मैल निकालने के लिए। अभी ताऊ जी का मैल निकल रहा है। कुछ हुआ ताऊ जी? कुछ नहीं किया। छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ दे भाई, तो छोड़ दे, काटनी को नहीं तो छोड़ दे। जमा कर दे। ना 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 ग्राम ना। चला देंगे। थोड़ा हवा कर लिए। तभी तो पड़ा है। आई कि मैं जितना करोगे उतना बढ़ेगा। पाँच तो लग दी, जमाई तो नहीं आ रही। उंगली का ला ले, ये मलबा निकला भाई। देख तसल्ली करके मैल है कि कान का, ये लाल लाल है कान का मैल। ये दे पड़िया। हाँ यो तब कान का मैल कटवा पास कुछ हल्का फुल्का लग गया के महसूस होया? वो सुन सा तो नहीं हुआ है। अच्छा, न्यू लग गया, सुनो ठीक हो गया।